हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। आई होप बढ़िया होंगे, बढ़िया तरीके से लेक्चर्स को अटेंड कर रहे होंगे और हर लेक्चर्स को आप सीक्वेंस से देख रहे होंगे। बच्चों, यदि कोई प्रॉब्लम या डाउट हो रही है तो आप हम लोगों से कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख सकते हो और कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। बच्चों जैसे कि इन्फॉर्म है आप लोगों को, जो हम लोग वीडियो लेक्चर्स को प्रोवाइड करा रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल, जिस पर आप प्रेजेंट में अभी भी देख रहे हो, क्योंकि हर लेक्चर मैं यूट्यूब चैनल पर ही प्रोवाइड कराता हूँ। मैं ग्रुप में लिंक सेंड कर देता हूँ आप लोगों को, ताकि आप लोग आसानी से उस लेक्चर को अटेंड कर पाते हो। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप लोग उसी नंबर पर ऐड हो। आप किसी भी आपके पास कोई सा भी मोबाइल हो, आपके पेरेंट्स के पास, फादर के पास, मदर के पास, या घर में किसी भी फैमिली मेम्बर के पास मोबाइल हो, कहीं दूर हो, तो आप वहाँ पर यूट्यूब में जाइएगा, कुमार प्रवीण सर्च करिएगा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, फिर प्लेलिस्ट में जाइएगा। प्लेलिस्ट में सभी चैप्टर्स आपको वहाँ पर प्रोवाइड है। हर प्लेलिस्ट में हर चैप्टर पर वहाँ पर होमवर्क भी दिया गया है। आपको पीडीएफ ओपन करोगे तो आप लोगों को वहाँ पर होमवर्क भी है, तो आप लोग होमवर्क भी कर सकते हो, एनसीईआरटी फोल्डर वाला बच्चों। ठीक है बच्चों, और वीडियो को सीक्वेंस से देखा करिए आप लोग, है ना। ठीक है, आइए बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर 8 के लास्ट टॉपिक पर चल रहे हैं और आज हमारा चैप्टर फिनिश भी हो जाएगा बच्चों। तो आप लोग चैप्टर नंबर 8 पेज नंबर 142 ओपन करिए, क्योंकि कल हमने सेफ्टी मेजर्स कुछ गवर्नमेंट के बताए थे। आज हम और भी सेफ्टी मेजर्स के बारे में बताएंगे और साइक्लोन से कैसे हम बच सकें, क्योंकि हमारे लिए ज़रूरी है इन सब चीज़ों को जानना। कभी हमारे सामने ऐसी परिस्थितियाँ बन जाएँ तो हम इन सब चीज़ों से कैसे बचें। तो आइए बच्चों, चैप्टर नंबर 8 पेज नंबर 142। People on their part must actively participate in the program towards safety from cyclone. People should follow the guidelines provided by the agency through TV, phone, रेडियो etc फॉर दियर सेफ्टी अगेंस्ट साइक्लोन। लोगों को भी देखो, सरकार का तो फर्ज है ही है लोगों के लिए कुछ सोचना, लेकिन लोगों का भी फर्ज है कि सरकार वगैरह जो भी गाइडलाइन जारी करती है, चाहे टीवी के द्वारा, रेडियो के द्वारा, टेलीविजन के द्वारा, तो वो उनको फॉलो करे। द वार्निंग ऑफ द अप्रोचिंग साइक्लोन शुड नॉट बी टेकन लाइटली। यदि गवर्नमेंट वार्निंग दे रही है तो उसको आप हल्के में ना लें। आप हल्के में लोगे तो हो सकता है आपके लिए जान का दाव लग जाए। ठीक है। थर्ड पॉइंट, इफ़ यू हैव सफिशिएंट टाइम शिफ्ट योर असेंशियल हाउस होल्ड गुड्स डोमेस्टिक एनिमल टू सेफर प्लेस। आपके पास लगभग 48 आवर्स का टाइम मिलता है, तो आप अपने घरों के जरूरत सामानों को, गाय भैंस जो जानवर वगैरह होते हैं, पालतू जानवर, उनको आप सुरक्षित स्थान पर पहुंचा सकते हो, क्योंकि आपको सफिशिएंट टाइम मिल जाता है। थर्ड पॉइंट बेटा, फोर्थ पॉइंट, डू नॉट वेंचर इनटू सी इफ यूर फिशरमैन। और दूसरी बात, उन दिनों में जब साइक्लोन का आने का खतरा हो तो मछुआरे मछली पकड़ने न जाएं। ठीक है बच्चों। फिफ्थ पॉइंट, कीप रेडी द फोन नंबर ऑफ ऑल इमरजेंसी सर्विसेज, एग्जाम्पल पुलिस, फायर ब्रिगेड, हॉस्पिटल्स। और उस समय आप अपने पास जो इमरजेंसी टेलीफोन, जो आपके एरिया का, लोकल एरिया का जो भी पुलिस लाइन, हेल्पलाइन नंबर, मेडिकल सर्विसेज का, फायर ब्रिगेड का हो, उनके नंबर आप लोग अपने पास रखें। कब आपको किसकी जरूरत पड़ जाए या आपके आस पड़ोस में किसको जरूरत पड़ जाए तो उस समय आप नंबर, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट लिस्ट आप अपने पास हमेशा रखें। एंड सिक्स पॉइंट, डू नॉट ड्राइव ऑन रोड विच बैड सबमरीज अंडर वाटर, द फ्लड माइट हैव डैमेज ऑन द रोड। एक तो कभी भी उस समय रोड पर ड्राइव नहीं करें, क्योंकि हमें पानी में डूबने का डर रहता है और हो सकता है हमारी उसमें हमें नुकसान भी हो। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ हमारे सेफ्टी मेजर्स है, हमें भी ध्यान रखना पड़ेगा। यदि हम अपना ध्यान रखेंगे तो ही हम अपने आप को बचा पाएंगे। गवर्नमेंट के भरोसे से कुछ नहीं, गवर्नमेंट तो हेल्प करती है, साथ के साथ हमें भी अवेयर होना पड़ेगा बच्चों। साइक्लोन, अगला है टॉपिक 8.9, डू साइक्लोन मीन्स चक्रवात। तो अगला टॉपिक है आप लोगों का साइक्लोन। आइए बच्चों, फर्स्ट पॉइंट, डू नॉट ड्रिंक वाटर विच इज कंटिमेंटेड बाई फ्लड वाटर। इफ यू हैव टेक टू इट देन फर्स्ट फिल्टर इट, देन बॉयल इट हाफ एन हावर टू किल जर्म्स और बैक्टीरिया। कोई भी पानी, कंटिमेंटेड वाटर आपको नहीं पीना चाहिए। मान लो उसमें क्या पानी गंदा हो जाता है, तो पानी को उबालिए, गर्म करिए, और गर्म करने से उसके बैक्टीरिया वगैरह जर्म्स किल हो जाएंगे, फिर जाके उस पानी का वाटर का यूज लीजिए बच्चों। सेकेंड पॉइंट बच्चों, कोऑपरेट विद योर फेलो नेबर्स एंड फ्रेंड्स। अपने आसपास कि जो पास पड़ोसी हैं उनकी हेल्प करिए, उनकी कोऑपरेट करिए। हो सकता है वो खतरे में हो तो आपको उनकी हेल्प करनी पड़ेगी, आप खतरे में होंगे तो वो आपकी हेल्प करेंगे। एक अच्छा पड़ोसी हमें सुख दुख में साथ देता है। उसके अलावा फ्रेंड्स में भी आपको उन सभी की हेल्प करनी है जो थोड़ा सा खतरे में हो। थर्ड पॉइंट, डू नॉट पुट प्रेशर ऑन द रिक्यूज वर्कर्स फॉर टेकिंग यू टू सेफ्टी, दे नो दियर जॉब बेटर। कभी भी काम के लिए उस समय रिस्क नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आपको अपनी
अपनी जान पहले बचानी, फिर जाके किसी पे काम के लिए प्रेशर भी नहीं डालना चाहिए। फोर्थ पॉइंट, डू नॉट टच इलेक्ट्रिक पोल्स, इलेक्ट्रिक पोल्स भी टच नहीं करने चाहिए। फॉर इलेक्ट्रिक वायर्स, कोई गिरा हुआ तार, मान लो बिजली का तार टूट गया, आंधी तूफान आएगा तार तो टूटेगा ही, तो वेट स्विचेज यू कैन गेट इलेक्ट्रिक कंडक्ट, आपको टच नहीं करना चाहिए, तो आपको शॉक आ सकता है, जब बिजली का झटका भी लग सकता है। लास्ट पॉइंट बच्चों, डू नॉट मेक अनजस्टिफाइड डिमांड फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेशन, और अपने प्रशासन से कोई ऐसे अनैतिक मांग ना करें कि हमें ये चाहिए। देखो प्रशासन भी अपनी हद तक सेवा करने की कोशिश करता है कि लोगों को हम कितना कम से कम नुकसान पहुँचे और वो आसानी से उनकी जान को बचाया जा सके, क्योंकि उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है लोगों की जान बचाना बच्चों। तो हम लोग उनको दोष करते हैं, ऐसा नहीं है। जैसे कोरोना टाइम में लॉकडाउन लगा था, गवर्नमेंट का क्या था प्लानिंग कि लोगों की जान को बचाया जा सके, तो इसीलिए प्रशासन का भी हमें पूरा सहयोग करना चाहिए, कोई भी ऐसी मांग उनके सामने बच्चों नहीं रखे। तो बच्चों आज आपका चैप्टर नंबर 8 कंप्लीट हुआ, वाइड स्टॉर्म साइक्लोन्स, काफ़ी अच्छा चैप्टर था, जो लगभग 8-9 वीडियो लेक्चर्स आपको प्लेलिस्ट में प्रोवाइड हो चुके हैं। और बच्चों सभी लेक्चर्स को सीक्वेंस से देखिएगा, और होमवर्क भी आपको इसमें प्रोवाइड करा दिया गया है। तो आप लोग लेक्चर्स के प्लेलिस्ट में जब जाइएगा, इस चैप्टर के लेक्चर्स के प्लेलिस्ट में, तो आपको वहाँ पर होमवर्क भी प्रोवाइड है बच्चों, तो आप लोग उसको भी करिएगा। सो बच्चों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगले लेक्चर में एक नए चैप्टर के साथ हम लोग मिलते हैं। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड अटेंड दिस सेशन।